हेलो दोस्तों, राधिका मोबाइल रिपेयर में आप लोगों को स्वागत है। मेरे पास में जियो का फ़ोन F90M है, जो कि इसका रिंगर की प्रॉब्लम है। और इस मोबाइल को हम पूरी तरह से चेक कर चुके हैं, जो कि इसका रीडिंग भी प्रॉपर मिल रहा है। रिंगर टिप्स में प्रॉपर रीडिंग भी मिल रहा है। फिर भी आप लोग एक बार चेक करके दिखाते हैं। तो आप लोग सेटिंग में जाके हम लोग दिखा रहे हैं। देखिए, इसमें वर्क नहीं कर रहा है, करेगा। और इसमें रिंगर स्पीकर भी सही है। तो देखते हैं, देखिए इसको वॉल्यूम कम ज़्यादा करते हैं। लॉक कर दिए, हाई कर दिए, नहीं बज रहा है। देखिए यहाँ भी रिंगर में रिंगटोन वगैरह कुछ नहीं, मीडिया में भी रिंगटोन में भी बजना चाहिए, लेकिन बज नहीं रहा है। देखिए रिंगटोन को सेलेक्ट करते हैं, नीचे ऊपर करने से, अप डाउन करने से बजना चाहिए, पर नहीं बज रहा है। देखिए कोई भी सेलेक्ट कर लीजिए, बजेगा नहीं। तो इसको आप लोग देखिए, इस वीडियो में पूरा जानकारी मिलेगा आप लोग को, कहाँ से क्या दिक्कत है। इसको रिपेयर करेंगे। आप लोग देखिए वीडियो को, तो आप लोग को फुल जानकारी भी मिलेगा कि आप लोग को बताते हैं। इसमें रिंगर को भी चेक करके दिखाएंगे, स्पीकर, क्योंकि ये स्पीकर सही है या ख़राब है, क्योंकि बजा के दिखाएं नहीं बज रहा था रिंगर इसका। तो रिंगर सही है, हम पहले भी चेक कर चुके हैं। देखिए बीप के साथ में 8-9 आना चाहिए, प्रॉपर मिल रहा है रीडिंग इसका। और दूसरी वाला ये भी है, जो कि पहले से लगा हुआ था, तो इसको छोड़ के हम दूसरी वाली लगाए थे, लेकिन ये भी रिंगर सही है। देखिए इसमें भी 8-9 रीडिंग के साथ में इतना मिलना चाहिए। तो दोनों स्पीकर सही है। और इसमें टिप्स में भी चेक करके दिखाते हैं, यहाँ प्रॉपर रीडिंग मिल रहा है। तो देखिए चेक करते हैं, देखिए यहाँ रीडिंग मिल रहा है। दूसरी यहाँ भी देखिए, यहाँ भी रीडिंग मिल रहा है, यानी ट्रैक कहीं मिसिंग भी नहीं है, रीडिंग भी प्रॉपर मिल रहा है। तो कहने का मतलब इस मोबाइल में रिंगर भी ओके है, रीडिंग भी ओके आ रहा है, ट्रैक भी कहीं मिसिंग नहीं है। तो यहाँ इस टीना को बाहर निकालना होगा और देखेंगे अंदर से इसका रिंगर आईसी का प्रॉब्लम होगा या फिर पावर आईसी का प्रॉब्लम होगा। तो सबसे पहले टीना को बाहर निकालते हैं, और निकालने के बाद में चेक करेंगे और आप लोग को दिखाएंगे और बताएंगे, और रिपेयर करके भी दिखाएंगे। चाहे जो भी प्रॉब्लम होगा, इस वीडियो को पूरा आप लोग को जानकारी मिल जाएगा। पूरा वीडियो देखिए, स्किप नहीं कीजिएगा, नहीं तो फिर फुल जानकारी नहीं मिलेगा। ऐसा रीडिंग बताने पर में अगर नहीं बचता है, तो इस वीडियो में फुल जानकारी आप लोग को मिल जाएगा। क्योंकि अगर एक टिप्स में रीडिंग नहीं मिलता है, तो आदमी जम्फर कर देता है। अंदर में 2 कॉइल लगा मिलेगा, अभी देखिएगा, नेगेटिव का कॉइल रहता है और पॉजिटिव का भी कॉइल रहता है। तो आदमी जम्फर मार देता है, या फिर रिंगर ख़राब होता है तो रिंगर चेंज कर देता है। तो तीना को बाहर निकाल लिए हैं। तो फिर भी आप लोग को दिखाते हैं कौन सा कॉइल है, जो कि अधिकतर आदमी बताता है यहाँ से यहाँ जम्फर मारो, हो भी जाता है, पर यहाँ ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि प्रॉपर रीडिंग मिल रहा है। तो कॉइल भी इसका सही होगा, तो वो भी चेक करके बताते हैं। तो देखिए यहाँ कहीं भी 2 टिप्स में एक जगह रखिए, और ये कॉइल को चेक कीजिए, बीप मारना चाहिए। देखिए मारेगा ही ना, प्रॉपर पहले ही सही रीडिंग मिल रहा है, तो सही है। देखिए यहाँ पर भी एक तो कॉइल है, यहाँ पर भी मिल रहा है। और दूसरी वाला में चेक करते हैं, देखिए यहाँ भी बीप मारेगा और यहाँ भी मारेगा। उसके बाद में यहाँ पर में तो स्पीकर रिंगर आईसी है ही नहीं है। बाकी बहुत सारे जियो फोन में रिंगर आईसी रहता है, पर यहाँ तो है ही नहीं, डायरेक्ट पावर आईसी में दिया हुआ है। देखिए यहाँ रिंगर आईसी नहीं रहा है, क्योंकि अगर रिंगर आईसी रहता तो रिंगर आईसी को चेंज करते, या फिर रिंगर आईसी में जो पावर मिलता है बैटरी कनेक्टर से, वो पावर चेक करते, पर यहाँ है ही नहीं। बहुत सारे जियो फोन का हम रिपेयर कर चुके हैं, जो कि रिंगर आईसी रहता है, रिंगर आईसी को चेंज कर देते हैं। तो इस पावर आईसी को चेंज करना पड़ेगा, प्रॉब्लम यहीं से है।
बाकी यहाँ तक सामने तक तो रीडिंग पूरा मिल रहा है। 2 कॉइल है, दोनों प्रॉपर है। उसके बाद डायरेक्ट गया है इसका ट्रैक आईसी में ही गया है, पावर आईसी में ही। तो इसको पेस्ट डालेंगे, वो चेंज करना पड़ेगा। तो आप लोग इस वीडियो में देखिए। बल्वर से इसको हिट मारेंगे। नहीं तो दोस्तों एक बार क्या करते हैं, एक बार आईसी को हिलाते हैं। अगर आईसी को भी हिलाने से शायद हो सकता है तो हो जाएगा, नहीं तो फिर इसको तो चेंज करेंगे ही। चेंज करके भी रिपेयर करके दिखाएंगे। मेरे पास में बहुत सारे जियो फ़ोन है, तो उस मोबाइल से निकाल के रिवॉल्व करेंगे और लगा के बता देंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले एक बार इसको रिसोल्व करके देखते हैं। हिट करके हल्का हिला देंगे सुई से, जो कि मैं पकड़ा हूँ सुई। देखिए हिला दिए। अभी बोर्ड गर्म है, हो जाएगा तो ठीक है, नहीं होगा वही तो ठीक है। इसको तो लास्ट उपाय चेंज करना ही पड़ेगा, क्योंकि प्रॉपर रीडिंग वगैरह सब सही मिल रहा है। इसको थिनर से साफ कर लेंगे। क्योंकि इसमें पेस्ट गया है, अच्छी तरह साफ कर देंगे। तो इसी तरह से आप लोग को देखना पड़ेगा कहाँ से कहाँ इसका ट्रैक गया है, चेकिंग करना पड़ता है और चेक करना पड़ता है। तो इस मॉडल में जियो F90M में रिंगर ऐसी दिया नहीं है, इसका पावर ऐसी में ही दिया हुआ है सब कुछ, उसी से कम रिंगर बजता है इसका। तो इसको स्पीकर का जोड़ लेते हैं और आप लोग को दिखाते हैं क्या रिजल्ट मिलता है। नहीं तो अभी तुरंत चेंज करेंगे ही पावर ऐसी को, क्योंकि प्रॉपर इसका पावर ऐसी से ही फॉल्ट है। देखिए मोबाइल ऑन करते हैं और हमारे चैनल में जाइए, देखिए बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, हर एक तरह का वीडियो मिलेंगे आपको, और सभी वीडियो अच्छे हैं। कोई फेक हमारे चैनल में वीडियो तो रहता नहीं है, चाहे किसी भी तरह का वीडियो हो, छोटा मोबाइल का हो, बड़ा फ़ोन का हो, सभी तरह का सॉफ्टवेयर से अनलॉकिंग सभी तरह का वीडियो मिलेंगे। और हमारे चैनल में आप लोग सब्सक्राइब करके ऑल में सेट कर दीजिए। तो देखिए मोबाइल ऑन हो गया है। तो इसको सेटिंग में जाके फिर उसी तरह जो पहले चेक किए थे उसी तरह इसमें भी चेक करेंगे। देखिए बजने लगा, देखिए लो हाई करते हैं, बजने लगा। इसको अब रिंग टोन को भी बजा के दिखाते हैं, सेलेक्ट करेंगे बजेगा, यानी वर्क करने लगा। तो इसका प्रॉब्लम पावर ऐसी से ही था, ड्राई शॉट हो गया होगा अंदर में, इसके कारण से नहीं बज रहा था। अगर ख़राब रहता तो इसको चेंज करना ही पड़ता। दोस्तों मेरा वीडियो शायद आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा कल में सर्च कर दीजिए न्यू वीडियो पाने के लिए। जय हिंद, जय भारत।